नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर नवीन ग्रेवाल। क्या आपको भी नज़ले की दिक्कत रहती है? सुबह उठते ही छींके आना, नाक से पानी बहना, आँख से पानी बहना, धूल मिट्टी से एलर्जी क्रिएट हो जाना। अगर ये समस्या आपके साथ है तो आपको एलर्जी राइनाइटिस है। एलर्जिक राइनाइटिस की होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवा है। आप इसको यूज़ करें और इस बीमारी से निजात पा सकते हैं। दवाई का नाम है एलियम सीपा 30। एलियम सीपा 30 की आप 2-2 बूंद दिन में 3 बार कुछ दिनों के लिए सेवन करें और आपका जो नज़ला है या एलर्जिक राइनाइटिस है बिल्कुल ठीक हो सकता है। धन्यवाद।